अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैंने ये सोचा है कि क्यों ना पूरे दिन की अ डे इन माय लाइफ सॉर्ट ऑफ वीडियो बनाई जाए। आज है 4th of July, इट्स अमेरिकन इंडिपेंडेंस डे, तो यहाँ पे काफ़ी सेलिब्रेशंस होती हैं। आज हम इनवाइटेड हैं टू अ बारबेक्यू। हम उठे हैं तकरीबन इट्स ऑलमोस्ट 11:10, सो अभी 11:10 हो रहे हैं और मैंने अभी ईसा के लिए ब्रेकफास्ट बनाया है और वकास जस्ट वांट्स चाय। और मैं अभी आपको अपना भी ब्रेकफास्ट दिखाती हूँ कि मैं क्या करती हूँ आजकल, बिकॉज आजकल मेरे सर पे सवार हुआ हुआ है कि वेट लूज़ करना है। कीप यू अपडेटेड। और ईसा यहाँ पे ही इज़ वॉचिंग हिज स्टफ और ये ब्रेकफास्ट के टाइम पे मैं इसको थोड़ा सा स्क्रीन टाइम देती हूँ, अदरवाइज़ ये आई ट्राई टू अवॉइड इट। कॉफ़ी बनाने का तरीका ये है कि मैं तकरीबन 1.5 टीस्पून लेती हूँ कॉफ़ी। मिल्क लिया है विच इज़ मिल्क इज़ 1% लो फैट मिल्क। यूजुअली हम होल मिल्क यूज़ करते हैं हर चीज़ के लिए, लेकिन आई गॉट अ लिटिल बिट फॉर माई सेल्फ। गोइंग टू बीट इट लाइक दिस। ये थोड़ी सी आइस और इसमें मैं डालूंगी बहुत सारी, बिकॉज आई लाइक इट रियली रियली कोल्ड। माय फेवरेट पार्ट। Okay, then I'm just gonna put the lid on this bit. So my laundry cycle has finished and everyone is done with breakfast. So यहाँ पे सारे चल रहे हैं. So I'm just going to do some random cleanup right now और अपनी laundry में dryer में डालूंगी और some random cleanup, and then I'm going to start getting ready for the day. कि मतलब I have to plan the outfits and stuff. So आज तो बारबेक्यू है और वेदर कुछ इस तरह का हुआ है, लग तो रहा है कि रेनी वेदर है काफ़ी, एंड देयर इज गोना बी रेन। काले बादल हैं, तो पता नहीं क्या सीन होगा। लेट्स सी, अपनी फ्रेंड से कॉल करके पूछती हूँ। सो इट्स टाइम टू गिव ईसा अ शावर फॉर द डे। तो हम जा रहे हैं ईसा को शावर देने। Are you done? अच्छा जी, हम रेडी हैं अब और हम निकलने लगे हैं फॉर द बारबेक्यू पार्टी। मैंने आपको बताया था कि आज 4th of July है, तो सब लोग मोस्टली बारबेक्यू पार्टी कर रहे होते हैं। ईसा हम जा रहे हैं ना अभी। सो एनीवे, हम निकल चुके हैं घर से, अभी हम निकले हैं और हमारा अभी ये सीन है कि अभी हमने नान पिक करने हैं रास्ते में, और उसके अलावा हमने कुछ ले जाने के लिए भी चीज़ पिक करनी है, लाइक आई एम थिंकिंग ऑफ समथिंग कपकेक्स और समथिंग। हेलो कास, ऑफ टू द बारबेक्यू। सो हमने अभी नान पिक किए हैं, आइसक्रीम पिक की है, और अब हम जा रहे हैं अर्शिया के घर की तरफ। सो इन केस आई डिड नॉट मेंशन, अर्शिया के घर पे बारबेक्यू है, और बस ऑलमोस्ट अभी टाइम हो चुका है 4:30 और वी आर जस्ट अबाउट टू रीच इंशाल्लाह। एंड व्हेन आई गो देयर आई विल लेट यू नो एंड आई विल शो यू कि क्या उसने क्या अरेंजमेंट्स किए हैं। बस पकड़ें तो सही, अंदर जाके करेंगे ना कुछ।
हाँ देखा? Oh my God, बड़ा अच्छा माहौल है यार। What is this? मेरे भी बेटे ने अटैक किया चटनी पे और उसने Oh God। अर्शा ये मुझे दिखाओ खोल के। तो फिर एक दफा तो वीडियो चिकन किसने मैरिनेट किया? अर्शा ने। ये खोल के दिखाओ। एक सेकंड। मैं खुद ही उठा लेती हूँ। ओह वाओ, it looks yummy। ये पोटैटो सैलेड कहाँ की है? And what is this, Arshi? Wow। अर्शा, तुमने कभी किया पहले? ये पोटैटो सैलेड मजे का है। At this boy. Do you want to say anything to my vlogs? Yes. What? I'm very good at soccer. You want to see a skill I learned? Sure. Come on, give me 5 minutes. Okay. Let me just give it the water. Okay. Okay, let's go. Come on, follow me. Follow me. Better than New York. What are you gonna show us? Expenses? I got 2 skills. Look. Okay. I got 2 skills. We're doing your channel. Yeah. I'm making a vlog. Yeah. Did you introduce yourself? Hi guys. You can come like in front Did of you see what I me. did? No. Okay, I did this. Look at this. Good job. Look at this. That was good. Corn. I got my corn. Oh wow, pineapple. बहुत जबरदस्त डिजर्ट। वैसे अभी मैं नहीं लेके जाना चाहती अभी। Looks really good. नहीं, सबने खा लिया है अब। ये I think time आ गया। वो लबेशीरी भी आया है। ये कह रहे हैं प्रेजेंटेबल जी। अच्छा लगा। I know sometimes goes till like 6:30. मैं पहले ईसा को अमेरिकन फ्लैग मिलने वाला है। एंड पे भी बात इसके जो आगे बढ़ा लो उनको बनाना और हमारे घर में सब वाओ। इधर 10 मिनट रह गए रोजा उनको लस्सी चाहिए। 2 दिन लस्सी पी के सोचा कि मेरे गुर्दे में दर्द रहने लगे। मेरी नींद फेल करने शुरू कर दी। मेरी लस्सी और मेरे साथ ऊपर दही दूध। जिंदाबाद पाकिस्तान, जिंदाबाद पाकिस्तान, जिंदाबाद। Okay, so finally we're done with the party and बहुत मज़े का खाना था, बहुत मज़ा आया। और अभी बस थोड़ी बहुत चीज़ें समेट रहे हैं सब और हम अंदर आ गए हैं और we're just chilling. Yeah, we're just chilling at the living room, playing with Issa. Say hi, Issa, to the vlog. तो ये बच्चे हैं अभी इधर, ये बस बैठे हुए हैं और एंजॉय कर रहे हैं। और बाहर काफ़ी प्यारा सीन है। और ओ हेलो ईसा। Hello guys, what are you doing? This is for my vlog. Oh, we just finished cleaning. Yeah, we did all the stuff. And You then, guys didn't clean and anything. then I got this stuff. Okay, then we finished getting our flags and we're waiting to go to the fireworks. Yeah, we're waiting to go to the fireworks very soon. ये सिर्फ ये प्योर अमेरिकी बच्चे हैं because they were born here. और ये 4th of July सही celebrate करते हैं, very good. But you have to say दिल दिल पाकिस्तान. What? Can you say? Can you say दिल दिल पाकिस्तान? Yeah, good job. What? Can you say Pakistan Zindabad?
Zindabad. Like with a little bit enthusiasm, yeah. Pakistan Zindabad. No, like louder. Pakistan Zindabad. Louder. Pakistan Zindabad. Pakistan Zindabad. Pakistan Zindabad. Good job. आज इससे ज़्यादा बिजी कोई औरत नहीं थी। आज अर्शा ने बहुत काम किया और आंटी तो हर वक्त माशाल्लाह से कल हाँ 2-3 दिन लग जाते हैं। अब ये सारा लेफ्ट ओवर फूड है और बारबेक्यू सीन्स कुछ ऐसे हैं कि हम बहुत थक गए हैं। पता नहीं क्यों मैं क्यों थकी हूँ, लेकिन आई एम ऑल्सो टायर्ड। It's called food coma. Bringing me ice cream. We have one for me. Here you go. Thank you. Thank you. You're welcome. Can you open it for me? Thank No, take it out. you. There. So hello again. अब हम अर्शा के घर से निकल चुके हैं और बस काफ़ी थक गए हैं। इवन दो हमने कोई काम ऐसा किया नहीं है, तो इमेजिन कि वो लोग कितना थक गए होंगे। और आज उमेर लगा रहा है काफ़ी, उसने काफ़ी he was actually tired and he said he took like 2 painkillers. तो इवन दो यहाँ पे ये होता है कि बर्तनों शर्तनों का कोई इतना वो नहीं होता, क्योंकि सारे डिस्पोजेबल यूज़ करते हैं एंड साथ ही ट्रैश कर देते हैं। सो उसकी यहाँ पे टेंशन नहीं होती, लेकिन अदरवाइज़ ऑब्वियसली हॉट ग्रिल के सामने खड़े होके और बारबेक्यू करना और सब कुछ करना, तो इट्स एक्चुअली क्वाइट टायरिंग। और अब बस हम सोच रहे थे कि कहीं जाएं फायरवर्क्स देखने, क्योंकि 4th of July को बहुत ज़्यादा यहाँ पे फायरवर्क्स होते हैं और बहुत प्यारे होते हैं। तो अब हम ये सोच रहे हैं कि मे बी हम ड्राइव पे चले जाएं रैंडम, के जस्ट लाइक कहीं स्पेसिफिक लोकेशन पे मत जाएं, लेकिन बस वैसे ही ड्राइव करते हुए देख लें कि फायरवर्क्स कहीं ना कहीं हो रहे होते हैं, तो आपको वैसे ही नज़र आ जाते हैं। एंड अभी हम जिस ड्राइव पे जा रहे हैं इट्स लाइक रियली प्रिटी, मैं आपको शो करती हूँ। ये ऑलमोस्ट शाम के 8:30 बज रहा है और मगरिब का टाइम हो गया है। यहाँ पे मगरिब तकरीबन 8:30 हो रही है आजकल। और दिस इज़ आइजनहावर पार्क जो हमारे घर के बिल्कुल पास है, और यहाँ पे ये उसका गोल्फ कोर्स है, और ये मतलब इस वक्त सारे स्प्रिंकलर्स चले हुए हैं और खैर बड़ा खूबसूरत लग रहा है इस वक्त। जी सा इससे यहाँ पे बैठा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा शोर कर रहा है, पता नहीं क्या कह रहा है। अच्छा अभी हम जा रहे हैं फायरवर्क्स देखने। आपको कहीं कहीं नज़र आ रहे होंगे। असल में 9 बजे स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन वो टू टायर्ड। वो देखें बैक पे, सी ये हर जगह फायरवर्क्स हो रहे हैं। शेवेल खड़ी है रेड वाली। That's not fireworks. मैंने बहुत करीब से देख लिया और अब मैंने कहा है कि बस शौक पूरा हो गया, इसलिए घर चलते हैं। कितना लाउड था। Oh my God. Oh wow. तो इसी के साथ मैं चाहूँगी इजाज़त। आई होप यू एंजॉयड द व्लॉग, और डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और इसके साथ ही अल्लाह हाफ़िज़।